नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रुपेश है। मैं WPL फाइटर पेशे से एडवोकेट हूँ। पहले पत्रकारिता भी कर रही थी, अभी हेल्थ के लिए काम करते हैं। अपनी जो संस्था है वो SLPS वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड है। श्रीमाता में एक बेहतरीन रिजल्ट लिए हैं। आइए जानते हैं क्या समस्या थी, उन्हीं की जुबानी सुनते हैं। की प्रॉब्लम है? तीनों में हाथ पैर बीमारी है। पटना जाँच करलिए, पूर्णिया में 2 डॉक्टर जाँच करलिए, दवाई पटना में चले रहे, पूर्णिया में दवाई चल रही, पहले पूर्णिया चले रहे, दवा खाली आराम हो गए, दवा से शुरू हो जाए। दवा जब से खुले थे एक टाइम खाइए सरकारी दवा, एक टाइम खाइए, तो 15-20 रोज से खाली यह दवा खा ली थी। कितना आराम से? एक रुपये में 30 पैसा आराम से। 30%। कौन सा दवा खा रही? मतलब अंग्रेजी दवा पहले खा लिया? हाँ, पहले अंग्रेजी दवा खा लिए, 5-6 राउंड दवा से टेबलेट, 5-6 राउंड दवा दिन में 2 बार। फाइटर ये पहले नहीं, पहले वो एलोपैथ का दवा खा रहे थे, बाद में एलोपैथ को छोड़ करके एक बाद कौन दवाई खा रही है? ये मतलब ये भी लेना पड़ेगा। हाँ, ये सांस भाग रही है। ये मतलब की समस्या आ रही है? ये सांस ले रुके है, सांस में क्या भाग रही है, सांस में दमा वगैरह बोले से कि अस्थमा? ना सांस लेने हाँ, अस्थमा छी। अस्थमा सांस लेला ओकरा ठीक करे लिए पहले ले अंग्रेजी का। हाँ, ना ये नहीं ले छे तखनी नहीं छी। अब ऐसे ही अभी कौन दवा खेलो छे अपने? वाक में प्यार नहीं दिखा बोले। हाँ यार, अस्थमा डॉक यूज किए हैं। उसके बाद ये लिवो है, अस्थमा दिए थे, वो सांस का जो प्रॉब्लम था, उसके बाद लिवो, और ये कार्डियो जो हार्ट की समस्या थी कह लिए कि, और ये एक अर्जुन एक्सट्रैक्ट है कह लिए कि डॉक्टर ऑपरेशन कर कहने लगे, लेकिन हमने ऑपरेशन कर 4 मिली घुरी लिए वहाँ दिन टाइम कम करे लेकर के कितना खर्चा बता रहे डॉक्टर? और साथ में 5 लाख सुपर बतला रहे, विशाल ने 5 लाख सुपर बतला रहे, 6 लाख 7 लाख पर अभी ऑपरेशन नहीं करे? ना, ऑपरेशन नहीं करने की। शरीर मतलब अभी ठीक है? हाँ, शरीर ठीक। कितना दिनों से दवाई खा रहे? हाँ, महीना दिन से 25 रोज हो चले, महीना दिन में। अंग्रेजी दवाई कितना रोज से नहीं खेलो? वो नहीं है, खाली से मसल पट्टी महीना रोज। पहला जब बीमारी रहे कह दिए कि अंग्रेजी दवाई नहीं खा रही तो रहे नहीं पाए। हाँ, नहीं हो एक टाइम छूटे रहे, 2 टाइम छूटी जाएगा तो बिस्ता हो जाएगा। ये ग्राम में से वो छोड़िए के हिसाब से, यानी जे आपने दवाई में की कही जाय छै, दवाई कैसनो छै? दवाई ठीक है, दवाई ठीक है कि और खैला के बाद छोड़ने के बाद हमरा अंदर से शुरू विश्वास कि ठीक हो जाना चाहिए। कौन गाँव के? श्रीमाता। और थाना कहाँ पर है? थाना पर जितका पट्टी। अपना नाम? मंगल मंडल। यानी दवाई फायदा है? हाँ, से फायदा। लोग का कहे छै कि दवाई बढ़िया हाँ, हम लोग और बोले कि दवा में इसके खुली से। ठीक है, नमस्कार।